तो ट्रेन का ऑर्डर है, अगर कह रहा है कस्टमर ट्रेन छूट गई तो भैया कैंसिल करना पड़ेगा। अच्छा, ये ट्रेन के बहुत लफड़े होते हैं। ऑर्डर राइडर भैया ने पहले ही चेतावनी दे दी कि भैया ये ट्रेन का ऑर्डर है, कभी भी कैंसिल हो सकता है, तो आप जल्दी कर दो। तो इसीलिए हमने फटाफट से ऑर्डर को कंप्लीट करा ताकि टाइम से ऑर्डर चले जाए। और राइडर भाई भी टाइम से आ गया था, हमने ऑर्डर कर दिया था पैक, मगर जो जिस चीज़ का हमें डर था बस वही हुआ कि ऑर्डर कैंसिल ना हो जाए, और ऑर्डर हो गया कैंसिल। ट्रेन के ऑर्डर में यही होता है कि 50% चांस यही होता है कि ऑर्डर कैंसिल होता ही